मतलब? सामूहिक नंगा नाच होता है बेटा। ये पेट क्यों खराब लग रहा है मेरा? ये सब्जियों के साथ खुली बियर कौन छोड़ के गया बे? नाले को कितनी बार बोला गैस का प्रॉब्लम है मेरे को। जरा फ्रिज खोलना। ये ले। ठीक है बंद कर दो। जरा फ्रिज खोलना। हाँ ये ले। ठीक है बंद कर दो। मंदबुद्धि मानुस है ये। जरा फ्रिज खोलना। अबे मेरे कंप्रेसर में फंसे हुए डिटेक्ट है। खुद को क्या इंफिनिटी साइंस समझता है जो भदीरों की तरह लूप में आए जा रहे हैं? साले मीडियोकर मानुस। वरन भाज जैसी तो पर्सनालिटी है तेरी, कभी मैट्रिक्स से बाहर नहीं आ पाएगा तू। एंड्रू टेट देखता हूं मैं। 10वीं की बात कर रहा था मैं एंड्रू टेट के टट्टे। वापस की तरफ आया तो तेरी लाश बना के डीप फ्रीजर में डाल दूंगा। क्या है? फ्रिज खोलना है, गर्मी बहुत है। हाँ तो ये ले पानी। पानी नहीं चाहिए। कोकम शरबत। नहीं नहीं, बस फ्रिज खोलना है। ये ले तू ले ले। ये क्या क्या कर रहा है? मैं वैसा नहीं हूँ। 2 मिनट बस। बचाओ बचाओ, ये मेरी इज्जत लूट रहे हैं। देखो माइक्रोवेव तुम जैसा सोच रही हो वैसा नहीं है। ये हट रहे हैं जाने गांधी चा। हाय फ्रिज। हाय। मुझे हनी, नींबू, दूध और अंडा देना। अरे वाह, आज फ्रेंच टोस्ट। नहीं, ये तो मैं मुंह पे लगाऊंगी। फ्रिज, बीटरूट, ओनियन और कड़ी पत्ता देना। वाह, आज पराठे। नहीं, बालों में लगाऊंगी। फ्रिज, मुझे गाजर देना। हलवा। नहीं, ये तो मैं बेडरूम। रहने दे, ये ले बैंगन भी लेके जा। और एक बॉटल देना। खत्म हो गई। मेरे को दारू चाहिए। मैं कहाँ से लाऊं? मेरे पैसे भी खत्म हो गए, मैं कहाँ से लाऊं? देख बेवड़िया, तेरी सैलरी आती है तो दारू पे उड़ा देता है। तुझे सच में एक्स्ट्रा पैसे बनाने हैं तो दारू छोड़ दे, बिनोमो पे चला जा। वो क्या है? बिनोमो एक वर्ल्ड वाइड ट्रस्टेड साइट है। इसमें सिंपली तुझे एक ग्राफ प्रेडिक्ट करना है कि वो ऊपर जाएगा या नीचे। जैसे ये देख, अभी मुझे लग रहा है कि ग्राफ ऊपर जाएगा, तो मैंने ये ग्रीन वाले बटन पे क्लिक कर दिया और प्रेडिक्ट करके इजीली पैसे अर्न कर लिए, जो मैं विड्रॉ करूंगा यूपीआई, क्यूआर या कार्ड की मदद से विदाउट एनी कमीशन। लेकिन मेरे को आता नहीं, तो उनके डेमो अकाउंट पे प्रैक्टिस कर ले। इनफाइनाइट पैसा होता है उसमें। ये लोग 24/7 कस्टमर सपोर्ट भी देते हैं। और ये कहाँ मिलेगा? डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, जाके बिनोमो डाउनलोड कर ले। हाँ अभी करता हूँ। फ्रिज खोलना। हाँ ये ले। अभी धीरे से बंद करो। जरा वापस खोलना। हाँ ये ले। वापस धीरे से बंद करो। नुकसान क्या हो सकता है? क्या हुआ? आप हर बार डोर बंद होता है तो अंदर की लाइट क्यों बंद कर देते हो? तू छोटा है, अभी तेरे को नहीं बता सकता। नहीं, मुझे देखना है। तेरी उम्र नहीं है ये सब देखने की। मुझे देखना है, मुझे देखना है, मुझे देखना है। ठीक है, माँ को मत बताना। ये ले। ये क्या कर रहा है? इधर नहीं, बाथरूम में जा। नहीं। तू तो बड़ी हॉट है रे मेरी माइक्रो। तू भी बड़ा कूल है मेरी नेफ्रू। आइसक्रीम